ये देखो, तो ये प्रॉब्लम है इस गाड़ी में। बंद। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिजीत आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल मास्टरमाइंड टेक में। दोस्तों हमारे पास अल्टो 800 है, तो इसमें दिक्कत ये आ रही है कि गाड़ी है आइडलिंग पे नहीं रह रही है और गाड़ी के जो पावर है, पिकअप है, वो पूरा ख़त्म हो गया है। इंजन बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है, बहुत ज़्यादा हिल रहा है। तो गाड़ी में चलते हैं, सबसे पहले आपको प्रॉब्लम दिखाता हूँ क्या प्रॉब्लम है और उसको डायग्नोस करेंगे और उसको सॉल्व भी करेंगे। अभी देखो हम गाड़ी में आ गए और अभी इग्निशन ऑन किया, देखो सारी लाइटें आ रही है, ठीक है। और अभी मैं स्टार्ट करता हूँ, ये देखो स्टार्ट होती है और हिलती देखो कितनी है। और चेक इंजन लाइट मौजूद है, चेक इंजन लाइट नहीं जा रही, वाइब्रेशन देखो कितना है। और बहुत सी बार हम गियर चेंज करने जाते हैं ना तो बंद भी पड़ती है। मैं इंजन दिखाता हूँ कितना हिल रहा है। तो सबसे पहले इसका एग्जॉस्ट देखते हैं। तो एग्जॉस्ट देखूंगा तो पता चलेगा ये मिसफायर हो रही है या फिर सेंसर रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो स्कैन भी करेंगे। ये देखो हवाएं ऐसे बुक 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 करके आ रही है, मतलब ये मिसफायर हो रही है। ये देखो ये ऐसे फड़ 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 ऐसे नहीं आनी चाहिए, एकदम एक फ्लो से आनी चाहिए। ये देखो मैं फिर से दिखाता हूँ आपको, ऐसे आ रही है हवा देखो, मतलब ये मिसफायर हो रही है। तो मिसफायर होने का रीज़न है ये बहुत सी बार स्पार्क प्लग का होता है, इग्निशन कॉइल का होता है या फिर सेंसर रिलेटेड भी होता है। तो सबसे पहले चेक इंजन लाइट क्यों है ये हमें पता करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए मुझे ये गाड़ी स्कैन करनी पड़ेगी। देखो ये मेरे पास टिंकल का मास्टर स्कैनर है, तो इससे मैं अभी इसको स्कैन करूँगा। देखो हमारा मारुति इंडिया, ठीक है। यह स्कैनर तो मैंने लगा दिया है ओबीडी पोर्ट में। देखो न्यू मेनू, ऑटोमेटिक सर्च करता हूँ। ये देखो ऑटोमेटिक उठा लेगा कौन सा मॉडल है। ये देखो एकदम फटाफट उठा लिया। इसी में जाते हैं और अभी फॉल्ट कोड चेक करेंगे। देखो रीड फॉल्ट कोड, ये देखो सिलेंडर 2 मिसफायर डिटेक्टेड। तो सिलेंडर 2 है, उसमें ही प्रॉब्लम, उसका ही इग्निशन कॉइल का प्लग का वगैरह शॉर्टिंग रहेगा, ठीक है। तो अभी पता चल गया हमें ये जो प्रॉब्लम है ये मिसफायर का ही प्रॉब्लम है। और मैंने इसके पहले मैनुअल भी दिखाया आपको, बिना स्कैनर के भी मैंने दिखाया आपको कि मिसफायर होता है तो एग्जॉस्ट से कैसा वैसा बुक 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 आवाज़ आता है, ठीक है। तो मिसफायर फायरिंग का प्रॉब्लम है, ये कंफर्म हो गया। अभी हमारे पास स्कैनर था, इसके लिए हमने चेक किया। स्कैनर नहीं है तो मैन्युअली कैसे चेक करना है वो भी दिखाता हूँ आपको, क्योंकि ए टू जेड पूरा मैं आपको नॉलेज देना है। ऐसा मकसद है मेरा वीडियो का। तो इसके लिए पूरा दिखाता हूँ। वीडियो लंबा हो गया कुछ टेंशन नहीं। ये देखो एक नंबर का निकालूंगा ना, जिसका निकालूंगा और फ़र्क पड़ेगा ना वो ओके है, और जिसका निकालने से भी फ़र्क नहीं पड़ेगा वो फॉल्टी है। एक नंबर निकालता हूँ और क्या फ़र्क पड़ता है देखूंगा, गाड़ी बंद पड़ती है या फिर और वाइब्रेशन बढ़ता है। ये देखो गाड़ी बंद पड़ रही है, मतलब एक नंबर काम कर रहा है, ठीक है। फिर से गाड़ी स्टार्ट करता हूँ। 2 नंबर का निकालता हूँ, 2 नंबर का निकाला, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा, मतलब 2 नंबर में फॉल्ट है, ठीक है। 3 नंबर का निकालता हूँ, बंद पड़ी, मतलब 1 और 3 एकदम ओके है और 2 नंबर हमारा फॉल्टी है। जो भी स्कैनर में बताया एकदम ठीक बताया। बिना स्कैनर के काम करना है तो इस तरीके से कर सकते हो। देखो 2 नंबर की जो इग्निशन कॉइल है ये हमें निकालनी है। तो अभी इग्निशन कॉइल भी निकालेंगे, प्लग भी निकालेंगे, क्योंकि दोनों रीज़न रहते हैं। इग्निशन कॉइल ख़राब है तो भी मिसफायर का प्रॉब्लम डिटेक्ट होता है, प्लग ख़राब है तो भी डिटेक्ट होता है। तीसरा होता है इंजेक्टर चोक, इंजेक्टर चोक है तो भी मिसफायर का प्रॉब्लम डिटेक्ट होता है, ठीक है। तो इग्निशन कॉइल मैंने निकाल दी और अभी प्लग निकालूंगा, क्योंकि दोनों चीज़ें निकालूंगा ना तो पता चलेगा कि क्या दिक्कत है। ये देखो ये मैंने 16 नंबर का प्लग का टूल लगा दिया और ये स्पार्क प्लग भी निकालता हूँ। प्लग निकाल दिया, प्लग इसमें फंसा देता हूँ और एक प्लग लगा देता हूँ। और अभी इसे बॉडी के टच करना है प्लग, ये ऐसा रख के, और हमें गाड़ी चालू करके देखना है कि स्पार्क पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है। ये देखो ऐसे बॉडी में टच करके रख सकते हो। अभी मैं स्टार्ट करूँगा, क्योंकि एक प्लग नहीं है तो आवाज़ थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ेगा गाड़ी का, लेकिन कुछ टेंशन नहीं। चालू करता हूँ, देखो अभी प्लग तो वही लगा दिया हमने, ठीक है। क्योंकि प्लग में तो कुछ दिक्कत नहीं है, मुझे इग्निशन कॉइल पे ही डाउट आ रहा है।
तो इग्निशन कॉइल पे ये देखो इस तरीके से करंट लीकेज के निशान दिखते हैं, ये देखो, ये दिख रहा है। तो आप बाहर चेक करोगे ना तो स्पार्क पड़ेगा, लेकिन लीकेज होगा यहाँ से स्पार्क। मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखो मैं इग्निशन कॉइल लगा देता हूँ, गाड़ी चालू करूँगा ना तो बॉडी से ये करंट लीकेज करने लगेगा। ये इग्निशन कॉइल ओके है, लेकिन ये इससे करंट लीकेज हो रहा है। इसके अंदर मैं दिखाऊंगा ना आपको तो पूरी पाउडर पाउडर जमा हो गई होगी। ठीक है, तो अभी स्टार्ट करता हूँ। थोड़ा सा देखना मुश्किल है क्योंकि अभी दिन है ना, इसके लिए। ठीक है, तो अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको कि करंट लीकेज कैसे होता है कॉइल से। ये देखो, ये देखो, एक मिनट फिर से मैं करता हूँ क्योंकि बंद पड़ गई गाड़ी। ये देखो कॉइल की जो बॉडी है ना वो क्रैक हो गई है और करंट लीकेज कर रही है। ये देखो, आप बाहर चेक करोगे ना प्लग लगा के तो आपको लगेगा कि ओके एकदम, लेकिन ये देखो बॉडी में से करंट लीकेज है। जब अंदर बैठती है तो स्पार्क प्लग तक करंट पहुंचता ही नहीं, क्योंकि बीच में ही बॉडी में लीकेज हो जाता है। ये देखो कैसे क्रैक हो गई है, ये देखो। तो ये प्रॉब्लम है इस गाड़ी में। बंद करो गाड़ी। ठीक है, तो प्रॉब्लम तो निकला इग्निशन कॉइल का। ठीक है, तो आपको भी देखने से ही पता चलता है। ये देखो कॉइल में ऐसे क्रैक या फिर स्पार्किंग के निशान देखते हो ना आप, तो समझ जाना है कि इग्निशन कॉइल ख़राब है। ये देखो यहाँ से क्रैक हो गई। क्रैक होती है बहुत सी बार, गर्म होके वगैरह क्रैक होती है, ऐसे काले काले निशान दिखते हैं इस पर। ये देखो बाकी अंदर पाउडर वगैरह ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन क्या है ये रिपेयरेबल नहीं होती, ये हमें नई डालनी पड़ती है। ये ब्रांड न्यू इग्निशन कॉइल हम इस कार में फिट करेंगे। तो ये इग्निशन कॉइल हमने मंगाई बुडमो से। बुडमो एक ऐसा ऐप है जिस ऐप की मदद से आप घर बैठे बैठे किसी भी कार का कोई भी स्पेयर पार्ट मंगा सकते हो। इस ऐप पे आपको कई सारे फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आप आपके कार का ओईएम कैटलॉग देख सकते हो, उसमें कौन सा पार्ट किधर लगा है, उसका पार्ट नंबर क्या है, उसकी प्राइस क्या है, ये देख सकते हो। और आपको चाहिए तो परचेस कर सकते हो। परचेस करने के बाद मोस्टली पार्ट आपको 5 दिन के अंदर डिलीवर हो जाते हैं। डिलीवर हो जाने के बाद भी वो पार्ट आपको नहीं चाहिए तो 10 दिन के अंदर उसको रिटर्न करके अपना रिफंड ले सकते हो। तो बुडमो पे ढेर सारे स्पेयर पार्ट अवेलेबल है, जैसे कि आपको प्योर जेन्युइन स्पेयर पार्ट चाहिए तो वो भी मिल जाते हैं। वो ये स्पेयर पार्ट है वो मिल जाते हैं। आफ्टर मार्केट स्पेयर पार्ट है वो स्पेयर पार्ट भी बुडमो पे इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। तो बुडमो पे ढेर सारे स्पेयर पार्ट अवेलेबल है। बुडमो की वेबसाइट है, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। इनका ऐप भी है, उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। ये देखो न्यू कार लगा दी। ठीक है, और अभी गाड़ी स्टार्ट करके देखेंगे। लगाने में कुछ मुश्किल नहीं, वैसे लगा के सिर्फ कपलर लगा दिया। ठीक है, तो अभी चालू करो। ये देखो एकदम प्रॉपर और एकदम स्टेबल हो गई गाड़ी। ये हिल रही है, उतनी तो हिलती है क्योंकि 3 सिलेंडर गाड़ी है। 4 सिलेंडर जो गाड़ी होती है बहुत कम हिलती है, ये 3 सिलेंडर होने के कारण इतनी हिल रही है। ठीक है, तो पहले आपने देखा था कितनी हिल रही थी। अभी एग्जॉस्ट दिखाता हूँ मैं आपको। एग्जॉस्ट से पहले आपने देखा था बुक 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 करके जो फ्लो है ये आ रहा था। ये देखो भी एकदम साइलेंट है, एकदम कुछ टेंशन नहीं, एकदम एक मतलब थ्रो से आ रहा है सारा। ये देखो एकदम ओके है, कुछ भी टेंशन नहीं। पहले आपने देखा था ऐसे एक ही जोर से बुक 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 ऐसे पल्सेस में आता था। ठीक है, तो ये एकदम प्रॉपर है। देखो रेस भी करके दिखा रहा हूँ ना, रेस भी एकदम प्रॉपर हो रही है। पहले क्या पिकअप ही नहीं रहती थी, और मतलब रेस भी करते थे ना तो मतलब बहुत ऐसे लेट होती थी और बहुत ऐसे मतलब ऐसे लेजी से होती थी। ठीक है, तो अभी देखो इंस्टेंट हो रही है एकदम प्रॉपर। ये देखो ठीक है, और चेक इंजन लाइट भी देखो। हमने चेक इंजन लाइट स्कैनर से क्लीन नहीं की थी। ठीक है, क्लियर नहीं की थी, सिर्फ देखा था फॉल्ट कोड, लेकिन अभी इग्निशन कॉइल डालने के बाद अपने आप चली गई, एकदम प्रॉपर हो गई। तो इस तरीके से आपके कार में अगर मिसफायर की समस्या है, इंजन बहुत ज़्यादा हिल रहा है, और एकदम इजी सी स्टेप है, आप रेगुलर चेक कर सकते हो। आप खुद की गाड़ी है तो भी मिसफायर हो रही है या नहीं हो रही है, चेक करने का सबसे आसान तरीका एग्जॉस्ट में हाथ रख के देखो, एक फ्लो से एग्जॉस्ट आ रहा है या ऐसे पल्स से आ रहा है, बुक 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 ऐसे करके। अगर बुक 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 आ रहा है तो मिसफायर है 100% श्योर। ठीक है, तो मतलब कारण कुछ भी हो सकता है, प्लग के कारण भी हो सकता है, इग्निशन कॉइल के कारण भी हो सकता है मिसफायर, क्योंकि मिसफायर के बहुत सारे रीज़न होते हैं। लेकिन इग्निशन कॉइल चेक करने का मैंने पूरा आपको तरीका बताया, स्कैनर के साथ भी बताया, बिना स्कैनर के भी बताया, एकदम A to Z बताया। थोड़ा भी नॉलेज है आपको, और ये मैकेनिकल का खोलने का वगैरह टूल है तो आप खुद कर पाओगे, ऐसा वीडियो बनाया। ठीक है,
तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और आप नए हो, आपने हमारे चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही नई नई वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ।